ये देखो इसका सस्पेंशन का ये अंदर से ये देखो आर्म का बुसे, ठीक है, आर्म में कटी पड़ी है इसकी। ये लिंक रोड है, ये जाम हो रही है, ये जाम हो रही है और बैलेंस रोड घुस भी डालेंगे। ये लेफ्ट साइड से देखो ऑयल टपक रहा है स्टीयरिंग का, स्टीयरिंग के अंदर की रेक का, और रेक ख़राब हो गई। ये देखो आप पहले देख सकते हो। सीधी कर, हाँ स्टीयरिंग सीधी कर। इला ये देखो कितनी अंदर प्ले है। ये स्टीयरिंग की रैक में प्रॉब्लम है, इसका ये वाल जॉइंट है, ये ख़राब है और ये ऑयल आ रहा है। इला बस आर्म में दोनों साइड की खत्म है इसकी। अंदर से कट जी लगे। ऑयल पंप की आवाज़ आ रही है और यहाँ से आवाज़ आ रही है इसकी। ये स्टीयरिंग पंप है, ये अंदर वाला। कर स्टार्ट। रोड स्टीयरिंग तो ये स्टीयरिंग पंप के पास से आवाज़ आ रही है इसकी। अब मैं इसका ऑयल दिखाता हूँ, स्टीयरिंग ऑयल कितना ख़राब है। काट स्टीयरिंग, ये देखो आया काट सादा। तो आपने देखा दोस्तों सस्पेंशन कितना इसका ख़राब है और स्टीयरिंग ऑयल भी कितना ख़राब है। स्टीयरिंग ऑयल चेंज नहीं होने के कारण इसमें ये प्रॉब्लम आई थी। और अब दिखाते हैं आपको स्टीयरिंग ऑयल इसका। ये देखो दोस्तों, हमने बाहर प्रात में निकाल लिया इसको स्टीयरिंग ऑयल को, और कितना काला हो रहा है जैसे कोई पेट्रोल गाड़ी का इंजन ऑयल हो पेट्रोल गाड़ी का। तो गाइज कितना ज़्यादा ख़राब हो गया है, इसके कारण स्टीयरिंग खोलने पड़ गई। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों।